मैं जाती हूँ घर पे अपना सामान पैक करती हूँ, रात को ही कहीं ना कहीं निकलती हूँ। फिर भी घर पे जाने का रात को डिसीजन उसने बनाया। रात के 10-11 बजे के आसपास वो पहुंची घर पे। इसने गेट खोला, गेट खोलते ही लाइट ऑन की, 5 सेकंड के अंदर लाइट बंद, अपने आप लाइट गई। इसने फटाफट से अपने फ्लैश ऑन किया, फ्लैश ऑन करा, सामने जैसे ही फ्लैश किया, रूम के कोने में, हॉल के कोने में एक लेडी खड़ी हुई है। कैन यू बिलीव इट? एक लेडी नाइट गाउन में खड़ी हुई है, नॉर्मल जैसे अपनी लेडी होती है 25 से 30 साल के बीच की जो लेडी होती है, और वो कुछ नहीं कर रही, वो मूव नहीं कर रही, खड़ी हुई है और इसको देख रही है।